स्वागत है आपके अपने चैनल स्टडी टाइम में। आज फिर रेलवे एसएससी द्वारा पूछे गए प्रीवियस क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं। आइए देखते हैं। एक्स और वाई के उम्रों का योग 50 वर्ष तथा उम्रों का अनुपात 7:3 हो, तब एक्स की उम्र क्या होगी। अब देखते हैं कि दोनों का उम्र जो है एक्स प्लस वाई का जो उम्र है 50 वर्ष है और वहीं पे इनका अनुपात 7:3 बराबर 50 वर्ष दिया हुआ है। तब देखते हैं 10 बराबर 50 वर्ष, 1 बराबर 5। अब पूछ रहे हैं एक्स का अनुपात, तो यहाँ पे एक्स का अनुपात तब एक्स की उम्र क्या होगी। जब एक्स के बारे में पूछा है तो एक्स के अनुपात देख लेते हैं। यहाँ पे x यहाँ है और x यहाँ है, तो x बराबर 7 दिया हुआ है, तो 1 बराबर 5, तो 7 बराबर 7 गुने 5 बराबर 35 ईयर। ये आपका आंसर हो गया जो आपका ऑप्शन ए में है। आइए देखते हैं क्वेश्चन को। 0.321 इंटू 0.321 माइनस 0.179 इंटू 0.179 बटा 0.321 माइनस 0.179। अब देखते हैं किस तरीका से अप्रोच लगाया जाए कि क्वेश्चन जल्द से जल्द बने। आइए हम देखते हैं। तो 0.321 को ए मानते हैं और 0.179 को बी मानते हैं। तब देखते हैं a इंटू ए माइनस बी इंटू बी बटा a माइनस बी। अब देखते हैं यहाँ पे a इंटू ए बराबर ए स्क्वायर माइनस बी इंटू बी बराबर बी स्क्वायर बराबर a माइनस बी, जबकि a स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर का सूत्र हम लोग जानते हैं। पिछले कई वीडियो में भी चर्चा किया गया था कि ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर का ए प्लस बी इंटू ए माइनस बी बटा ए माइनस बी। ए माइनस बी दिया हुआ है ऊपर और नीचे, तो दोनों कर जाएगा ए माइनस बी। अब बच गया क्या, ए प्लस बी बच गया। तो ए माने कितना को, ए माने हैं 0.321 प्लस बी माने हैं 0.179 को। अब दोनों के जोड़ते हैं तो 9 1 10 के 0, 7 2 9 1 10 के 0, 2 3 5, यानी आपका आ गया 0.5। ये आपका आंसर हो गया जो आपका ऑप्शन बी में है। अगर जो यहाँ पे इस तरह का हिसाब दिया हुआ है तो जब भी दिया हो तो ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर के सूत्र पे बैठाइए और माइनस, अगर जो यहाँ पे चिन्ह हर का चिन्ह यानी हर वाले का चिन्ह माइनस में रहे तो आप प्लस कर दीजिए। अगर जो यहाँ पे प्लस रहे तो प्लस वाली कटेगी, अगर जो माइनस रहे तो माइनस। तो डायरेक्ट बनाया जा सकता है कि अगर जो यहाँ पे माइनस का चिन्ह था, इस क्वेश्चन में माइनस का चिन्ह था तो हम प्लस कर दिए,